तो फ्रेंड्स थोड़ा सा ऐसे से पिया क्योंकि कैसे हैं आप? मैं भी ठीक हूँ, आप भी ठीक हो। तो फ्रेंड्स मेरे हो रहे हैं पेपर और मेरी स्कूल छुट्टी हुई है, तो मैं घर आया हूँ। इन लोगों की इतना शौक था, इतना शौक था वैसा इस छोटे नंबर चल रहा था ब्राउन वाले ने। तो मैंने कहा इसको भूख लगी होगी तो आए दूध पिलाने, तो मैं पिलाने इसको दूध आया हूँ। तो आज सब गए हैं, तो आए ज़रा मैं इस ब्राउन वाले को दूध पिला। जिसको हम लोगों ने दूध पिलाना है, चलिए आप भाग रही हो, अब पहले शोर मचाया और आप भाग रही बकरियाँ बहुत ज़्यादा शोर। फिर मैंने कहा इसको ऊपर ही जाते क्योंकि इसको पीने नहीं दे रहे। एक था मैंने इसको पहले पिलाया था, बड़ी मुश्किल से पिया था, और आज इसका सेकंड टाइम है इसको पिलाता भी थोड़ा सा सिखा रहे। थोड़ा सा ऐसे से पिया क्योंकि थोड़ा पी कर निकाल देते हैं उसको। मैं घर से मामा का अदी ना पहले बहुत पी है, हफ्ते तक ये अदी हो जाएगा इस तरह ताना। ज़बरदस्ती अब कितने देर से शोर मचा रहा था, अब जब इसको कुछ खाने को लिए दिए खाते कोई नहीं है, पीने के लिए पिए। खाना पीना एक ही लफ्ज़ है ना। तो फ्रेंड्स आज बड़ा आसान सा पेपर था। तो फ्रेंड्स ये मैंने नई वॉच ली है, अभी मैंने पी थी पार्टी थी ना स्कूल में, तब मैंने ली थी। बड़ी अच्छी वॉच है, हर तब मेरे को 7 बार मेरी हर बार होती है। और अब उसको वो अब टायर खाना पुरानी तो फ्रेंड्स दूध इसके हद से नस्ल चढ़ गया, दूध नहीं पी थी। तो अब मैं कुछ और खाए तो डॉक्टर ट्राई करते हूँ वाला थोड़ा सी लगता नहीं पीने के लिए। तो यही एक छोटी सी वीडियो थी आज के लिए। इतनी बड़ी लगी तो प्लीज़ शेयर कीजिए, इंस्टाग्राम फॉलो कीजिए नेक्स्ट वीडियो के लिए। अल्लाह हाफ़िज़। छोटी सी वीडियो आ जाओ। फ्रेंड्स ये देखो, और इस गबरू को देखो, नहीं को देखा पूरा पानी पी जाते हैं।
चलानी शुरू कर दी क्योंकि वो नहीं की जाती। और इनको भी आदत है, कब छूटेगी, बड़े होकर भी छूटेगी। देखिए बस ख़त्म ही होने वाला है। इनकी स्पीड आपको नहीं पता, इतनी ज़्यादा स्पीड है।